मस्जिद से अजान की आवाज़ आएगी तो हम हर उस मस्जिद में हनुमान चालीसा पढ़ेंगे। अगर डेसिबल से ज़्यादा आएगी, ये हिंदू रक्षा दल ने ठाना है। लाउड स्पीकर बंद नहीं हुए तो हमें दूसरी और तीसरी कार्रवाई करना भी आता है। हम मस्जिद के अंदर जाकर हनुमान चालीसा करेंगे। देहरादून से ब्यूरो रिपोर्ट। देखिए, मैंने आप सबको पहले भी बताया था, हनुमान चालीसा के पीछे वजह यही थी कि मस्जिदों से अगर अजान की आवाज़ आएगी तो हम हर उस मस्जिद में हनुमान चालीसा पढ़ेंगे जहां से मस्जिद की आवाज़ अजान तेज आएगी और जो डेसिबल है उससे अलावा आएगी। ये हिंदू रक्षा दल ने ठाना है। उत्तराखंड ही नहीं, पूरे देश में अगर कहीं पर भी मस्जिद की आवाज़ डेसिबल से ज़्यादा आई तो हिंदू रक्षा दल हर उस मस्जिद के बाहर हनुमान चालीसा पढ़ेगा जहाँ पर इस तरह की आवाज़ें आएगी। लाउड स्पीकर बंद नहीं हुए तो फिर क्या? लाउड स्पीकर बंद नहीं हुए तो हम अभी पुलिस प्रशासन को ज्ञापन दिया है, सब कुछ सौंपा है हमने। हमारे पे दूसरी और तीसरी कार्रवाई भी करनी आती है। अभी पुलिस प्रशासन ने रोक दिया, इस बार हमें रोक नहीं पाएगा। इस बार हम मस्जिद के अंदर जाके हनुमान चालीसा करेंगे। दोस्तों, वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। मैं आपसे मिलती हूँ अगले वीडियो में, तो तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए और खुश रहिए। धन्यवाद।